क्या आपको पता है कि वो कौन सी 6 चीजें हैं जो जन्नत के अंदर नहीं होंगी? पहला, जन्नत के अंदर मौत नहीं होगी। दूसरा, जन्नत में किसी को नींद नहीं आएगी। तीसरा, जन्नत में कोई भी किसी से हसद नहीं कर सकेगा। चौथा, जन्नत में कोई भी बैतुल हला नहीं होगा, यानी टॉयलेट नहीं होगी, यानी जो भी इंसान खाएगा वो अपने आप में हजम हो जाएगा। पांचवा, जन्नत में किसी के जिस्म पर भी बाल नहीं होंगे। छठा, जन्नत में कोई इंसान भी बूढ़ा नहीं होगा। जन्नत में हर इंसान जवान होगा। अगर आप भी जन्नत में जाना चाहते हैं तो कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखिएगा और